ये तमाम प्राइसेस जो हैं वो आपको डिस्काउंट रेट पे जो है वो ऑफर की जा रही है। ये इलेक्ट्रिक एंड गैस दोनों के ऊपर ये चलेगा। और ये देखें ग्रैंड सेल लगी हुई है। अब कैनन में आते हैं तो ये देखें कैनन का भी यहाँ पे आपको अवेलेबल फास्ट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर है। ये एलपीजी गैस के ऊपर भी ये चलेगा। और अल फतेह के इलेक्ट्रॉनिक स्टोर के ऊपर यहाँ पे सेल लग चुकी हुई है। गीजर्स के ऊपर अगर आप रेज का ये वाला गीजर लेते हैं तो इसकी कीमत 37,700 थी, जो कि आप 32,400 में मिल रहा है। और ये इलेक्ट्रिक एंड गैस दोनों के ऊपर ये चलेगा। और ये देखें ग्रैंड सेल लगी हुई है। और ये वाला जो है ये आपको 53,000 वाला 47,000 में जो है मिल रहा है। और यहाँ पे आप इसका ये जो है ग्रैंड सेल से फायदा उठा सकते हैं। आगे जी नेक्स्ट जो मॉडल है वो 62,000 वाला 52,000 में मिल रहा है कोरोना का। और ये कैनन का लगा हुआ है। यहाँ पे कैनन का भी 76,000 वाला आपको 64,000 में मिल रहा है। और 46,000 वाला 41,000 में। तो ये आप डिफरेंट जो देख सकते हैं 12x14 जो साइज है ग्रैंड सेल लगी हुई है। ये 59,000 वाला 52,000 में आपको मिल रहा है। ये वाला मॉडल 66,000 वाला 58 में मिल रहा है। ये भी 10x12 इंच का। तो यहाँ आजकल जैसे सर्दियां आने वाली हैं तो आपको इलेक्ट्रिक हीटर की जरूरत पड़ेगी। अगर आपने सस्ते वाला रेज का लेना है जो कि अल फतेह का अपना है, तो फास्ट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर है। ये मॉडल नंबर भी यहाँ पे शो किया जा रहा है। प्राइस इसकी पहले 28,000 थी, अभी 14,499 में है। साथ ही आपको दूसरा जो गीजर है वो भी नजर आ रहा है। एलपीजी गैस के ऊपर भी ये चलेगा। और ये वाला स्पेशली यहाँ पे जो है वो अभी ऑफर में लगा हुआ है जी। इलेक्ट्रिक गीजर अगर आपको दिखाते चलें तो 19,800 वाला 17,100 में मिल रहा है। और ये 45% यहाँ पे ऑफ लगा हुआ है रेज कंपनी का। ये वाला जो है ये 18,600 वाला 16,000 में मिल रहा है। और ये वाला 26,400 वाला 23,000 में। और यहाँ पे ये वाला 50 लीटर वाला देखें आप जी 23,500 वाला 20,500 में। और 60 लीटर वाला भी यहाँ पे लगा हुआ है। अगर आप कैनन में आते हैं तो ये देखें कैनन का भी यहाँ पे आपको अवेलेबल है। इसके अलावा जो आगे आपको नजर आ गए इंस्टेंट वाले वो 37,000 वाला 30,800 में मिल रहा है। 28,000 वाला 23,000 में। और 21,000 वाला 17,000 में। 8 लीटर 6 लीटर के हिसाब से भी प्राइसेस यहाँ पे मेंशन है। 6 लीटर वाला आपको सिर्फ 18,000 में मिल रहा है। और यहाँ पे ये तमाम प्राइसेस जो हैं वो आपको डिस्काउंट रेट पे जो है वो ऑफर की जा रही हैं। इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत ज्यादा डिस्काउंट जो है वो आइटम्स पे लगा हुआ है। ये देख सकते हैं जहेज मुकम्मल पैकेज अगर आप डिस्काउंट रेट पे लेना चाहते हैं तो आज ही अल फतेह के इलेक्ट्रॉनिक स्टोर को विजिट करें जो कि कॉलेज रोड लाहौर के ऊपर लोकेटेड है। यहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि आपको मार्केट से बहुत कम रेट पे मिलेंगी। यहाँ पे काफी ग्रैंड सेल लगी हुई है। और बहुत सारी चीजें यहाँ पे ऐसी हैं जो आप लेने आएंगे तो इसके अलावा भी आप काफी सारी चीजें जो है वो खरीद लेंगे क्योंकि ग्रैंड सेल का आप फायदा उठाएंगे। और तशरीफ लाएं और स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे भी आप रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप इनको तस्वीर भेजें, ये आपको उसकी मजीद मालूमात शेयर कर देंगे।